पानी ठंडा है क्या? नहीं नहीं, बिल्कुल ठंडा नहीं है, फटाफट डुबकी लगा लो। अरे देखो, डुबकी लगाओगे खुद ही समझ जाओगे ठंडा है कि नहीं है। गरम है। अरे बाबू, इतना तो रिस्क लेना ही पड़ता है। अरे नहीं डूबोगे, तुम उसके ऊपर चढ़ जाओ और फटाक से डुबकी लगा लो। गरम है पानी, गरम है। अरे ठंडा नहीं है, नहीं इतना ठंडा नाटक करोगे तो ठंडा हो ही जाएगा, जो कि नहीं है अभी। नहीं है ठंडा।